कुछ अहम खबरों की बात करेंगे। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के निर्देश के बाद एक्शन तेज हो गया है। मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित की गई है, जो जांच करने के लिए बाकायदा तमिलनाडु जाएगी। इधर इस मामले में डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हो चुकी है। डॉक्टर सोनी ने ही कोल्ड्रिफ सिरप लिखी थी। उधर जबलपुर में कटारिया फार्मास्यूटिकल का जो गोदाम है उसे सील कर दिया गया है। कटारिया फार्मास्यूटिकल ने छिंदवाड़ा में सिरप सप्लाई किए थे। वहीं सीएम डॉक्टर मोहन यादव आज छिंदवाड़ा के परासिया जाएंगे और पीड़ित परिवारों से मुलाकात करेंगे। और इस कफ सिरप से मौत के मामले में सियासत भी तेज है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी छिंदवाड़ा पहुंचे और पीड़ित परिवार से उन्होंने मुलाकात की। जीतू पटवारी ने इसे लेकर अब जीतू पटवारी जो है वो खुद छिंदवाड़ा पहुंचे और पीड़ित परिवार से उन्होंने मुलाकात की है। कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत को लेकर अब लगातार जो बयानों के सिलसिले वो चल रहे हैं। सियासत भी सिरप पर शुरू हो चुकी है। ऐसे और भी लोग इससे बड़े इनके बड़ा आर्थिक ऐसे और भी लोग इससे बड़े इनके बड़ा आर्थिक। बात सीहोर की, जहां लगातार हो रही बारिश से नदी नाले उफान पर हैं। इसके चलते पार्वती नदी का काहिरी बंधान ओवरफ्लो हो गया है। इस सीजन में पहली बार काहिरी बंधान ओवरफ्लो हुआ है। वहीं लोगों